my dear viewers. My name is Anwar Hussain Barbiya and I welcome you to my channel AHB Physics. We are studying classical physics. So in classical we are studying magnetism and matter, that is chapter 5. Now in magnetism and matter we have already gone for 5 lectures, so this will be the 6th lecture. In this class we are going to study determination of magnitude of magnetic field using a compass needle. Determination of magnitude of magnetic field using a compass needle. What does it mean? Suppose you have a compass needle and if you place this compass needle chota sa compass ka needle aata hai, aap log ne dekha hoga class 10th pe agar experiment kiya hai, chota needle aata hai. So ye jo chota magnetic needle hai isko agar hum kisi ek magnetic field ke andar rakhenge to us magnetic field ka intensity kitna hoga, what will be the intensity of that magnetic field, hum usko kya kar sakte hai, calculate kar sakte. So that is why it is the determination of magnitude of magnetic field using a compass needle. Means agar hum ek chota sa compass needle ko kisi magnetic field ke andar rakhenge to us magnetic field ka intensity kitna hoga usko hum log kya kar sakte hain, calculate kar sakte hain. Now for this we have considered a small magnetic compass needle. So this is a small magnetic compass needle. So ek needle hota hai to iske andar kya hoga, नॉर्थ मैग्नेटिक पोल होगा, साउथ मैग्नेटिक पोल होगा. सो दिस इज नॉर्थ पोल, दिस इज साउथ पोल ऑफ मैग्नेट. कंसीडर अ स्मॉल मैग्नेटिक कंपास नीडल ऑफ मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट एम वेक्टर. तो ये जो मैग्नेटिक नीडल है इसका मैग्नेटिक मोमेंट कितना है, मैग्नेटिक मोमेंट इज कैपिटल एम वेक्टर. एंड मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई. तो यहाँ पे एक चीज यूज हुआ है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया. व्हाट इज मोमेंट ऑफ इनर्शिया, आप लोगों ने क्लास 11 में पढ़ा था. What is moment of inertia? Moment of inertia is denoted as I and it is given as m r square. Yaad hai ya bhul gaye? If you consider the axis of rotation, maan lijiye koi axis of rotation hai, so we call it as axis of rotation. Axis of rotation ka matlab kya hai? Jis axis ke charo taraf koi bhi cheez ghoomta hai. Iska matlab moment of inertia x aur moment of inertia plays the roles in rotational motion. Suppose this is the axis of rotation. आपके पास कोई पार्टिकल है या फिर कोई बॉडी है या फिर कोई एक ऑब्जेक्ट है. If that is rotated about the axis, अगर ये रोटेट करता है एक्सिस के चारों तरफ, अगर ये रोटेट करेगा, say this is the rotation. So we are considering that there is a particle. Suppose यहाँ पे कोई एक पार्टिकल है, इसका मास m है, इसका velocity, suppose that velocity is v vector है. और एक्सिस ऑफ रोटेशन से इसका जो पोजीशन वेक्टर है, दैट पोजीशन वेक्टर इज आर वेक्टर. एक्सिस ऑफ रोटेशन से जो पोजीशन है उस पोजीशन को हम क्या बोलते हैं, आर वेक्टर. सो आई इक्वल टू एम आर स्क्वायर. सो व्हाट इज दिस एम, एम इज द मास ऑफ ऑब्जेक्ट, आर आर इज द डिस्टेंस ऑफ दैट ऑब्जेक्ट फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन. इसको हम बोलते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया. सो द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ दिस मैग्नेटिक नीडल इज व्हाट, मैग्नेटिक नीडल का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, दैट मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज आई. Is placed in a uniform magnetic field B vector. और इस magnetic needle को हमने कहाँ पे रखा है? एक uniform magnetic field के अंदर रखा है. So this is the uniform magnetic field. और uniform magnetic field vector क्या है? B vector है. Such that M vector makes an angle theta with B vector. M vector क्या होता है? Magnetic moment vector. और magnetic moment vector का direction किधर होता है? South pole से लेकर north pole की तरफ. So this is the magnetic moment vector. मैग्नेटिक मोमेंट वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड के बीच में, मैग्नेटिक फील्ड मैग्नेटिक मोमेंट वेक्टर, इनके बीच में एंगल कितना है, थीटा. तो वहां पे थोड़ा बड़ा हो गया, यहाँ पे मैंने छोटा करके लिखा है. ये हो गया मैग्नेटिक मोमेंट का, ये हो गया आपका मैग्नेटिक मोमेंट का वेक्टर और ये हो गया मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर, इनके बीच में एंगल कितना है, एंगल इज थीटा. दिस नीडल विल बी अंडर ए रिस्टोरिंग टॉर्क टॉल के टू एम बी साइन थीटा. तो इससे पहले वाला क्लास में हम लोगों ने टॉर्क एक्सपीरियंस बाय मैग्नेटिक डायपोल प्लेस इन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड अराइव किया है. तो इसका मतलब ये जो हमारा मैग्नेटिक नीडल है इसको जब हम मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखेंगे तो इसके दोनों पोल्स पे फोर्स लगता है. दोनों फोर्स जो होता है इक्वल मैग्नीट्यूड होता है, अपोजिट इन डायरेक्शन होता है, जिसकी वजह से इनके ऊपर एक टॉर्क एक्ट करता है और वो टॉर्क की वजह से आपका जो डायपोल है वो रोटेट करने की कोशिश करेगा. तो आपका मैग्नेटिक मोमेंट वेक्टर कैसा है, दिस इज योर मैग्नेटिक मोमेंट वेक्टर. मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर कैसा है, ये हो गया मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर. इनके बीच में एंगल कितना है, एंगल जो है थीटा. Now, ये जो मैग्नेटिक नीडल है यहाँ पे क्या है, मैग्नेटिक नीडल है. दिस इज द मैग्नेटिक नीडल, यहाँ पे आपका मैग्नेटिक नीडल है. सो दिस मैग्नेटिक नीडल विल ट्राई टू रोटेट. तो ये क्या करेगा, रोटेट करने की कोशिश करेगा. मीन्स मैग्नेटिक फील्ड जो है इसको कोशिश करेगा कि इसको ऐसा करके कैसे लेके आ जाए, इन द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड. इन द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड आने से थीटा कितना होता है, जीरो होता है. और थीटा जीरो होने से पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है, मिनिमम होता है. एंड वी कॉल इट एज द
most stable position or it is the stable position or the stable equilibrium position. Means अगर ये मान लो आपका मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर है और ये आपका मैग्नेटिक नीडल है, तो मैग्नेटिक मोमेंट वेक्टर कैसा है? ये हो गया आपका मैग्नेटिक मोमेंट वेक्टर m वेक्टर. m वेक्टर b वेक्टर इन द सेम डायरेक्शन, थीटा कितना है? 0 है. थीटा अगर 0 होगा पोटेंशियल एनर्जी कितना हो जाएगा? mb cos 0. इसका मतलब पोटेंशियल एनर्जी विल बिकम माइनस mb. अगर पोटेंशियल एनर्जी माइनस mb है देन इट्स कॉल्ड इट एज इट इज द मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी. और इसी पोजीशन में आपका डायपोल क्या होता है? स्टेबल रहता है, हिलता नहीं है. तो इसीलिए ये जो मैग्नेटिक फील्ड है इसको कोशिश करेगा कि इस मैग्नेटिक नीडल को कैसा लेके चला जाए, ऐसा लेके चला जाने के लिए कोशिश करेगा. सो दिस नीडल विल बी अंडर अ रिस्टोरिंग टॉर्क. इस टॉर्क को हम लोग क्या बोलते हैं? रिस्टोरिंग टॉर्क बोलते हैं. व्हिच मेक्स रिस्टोरिंग टॉर्क इज गिवन एज mb sin थीटा व्हिच मेक्स इट ऑसिलेट. जिसकी वजह से ये क्या करेगा? ऑसिलेट करने लगेगा. ऑसिलेट का मतलब क्या है? वाइब्रेट. ऑसिलेशन का मतलब वाइब्रेशन. मीन्स ये नीडल अगर ऐसा जाएगा तो इसका मतलब ये कैसे जाएगा? ऐसे जाएगा, लेकिन नहीं है. तो ये ऑसिलेट करता हुआ कैसे जाएगा? ऐसे जाएगा. और मैग्नेटिक फील्ड जो इसके ऊपर जो टॉर्क देता है, दैट टॉर्क इज कॉल्ड रिस्टोरिंग टॉर्क. इसका मैग्नीट्यूड कितना होता है? mb sin थीटा होता है. सो व्हाट विल बी द डिफ्लेक्टिंग टॉर्क एक्टिंग ऑन द नीडल? द डिफ्लेक्टिंग टॉर्क acting on needle is the deflecting torque acting on needle is so what will be the deflecting torque? Deflecting torque is given as tau is equal to I alpha. ये आप लोगों ने कब पढ़ा है? ये भी आप लोगों ने rotational motion में पढ़ा था class 11 में. So what is this tau? This tau is called torque acting on body object जो भी है. तो यहाँ पे क्या magnetic needle है, so it will be the torque acting on the needle. I is called moment of inertia, alpha is called angular acceleration. That means torque tau will be equal to I, that is moment of inertia. What is alpha? Alpha is called angular acceleration. अगर आपको नहीं पता है, alpha is called angular acceleration. Angular acceleration क्या होता है? Angular acceleration is rate of change of angular velocity. Omega is called angular velocity. And it is d dt. Angular velocity is rate of change of angular displacement, that is d theta by dt. So you can say it as d square theta divided by d t square. D square theta divided by d t square. So the angular acceleration alpha is given as d square theta divided by d t square. So एक तो हो गया ये आपका torque, इसको हम बोलते हैं restoring torque. दूसरा हो गया ये, इसको हम क्या बोलते हैं? Deflecting torque. Now at equilibrium, equilibrium का मतलब क्या है? Restoring torque और deflecting torque दोनों अगर balance हो जाए, at equilibrium, deflecting torque will be equal to restoring torque. Equilibrium condition में ये दोनों torque क्या हो जाएगा? Balance हो जाएगा. So you can say that deflecting torque is equal to what? It is equal to restoring torque. What is deflecting torque? It is I d square theta divided by d t square will be equal to restoring torque. What is restoring torque? It is m b sin theta. So इसके सामने एक minus आएगा. इसके सामने minus क्यों आएगा? क्योंकि restoring torque and deflecting torque are opposite. Since बोल रहे हैं negative sign indicates that, उतना लिखना ही है, चलो लिख लेते हैं. Negative sign indicates that, ये गोल करके रख रहा हूं, जब भी मैं कोई चीज गोल करके रखता हूं इसको एग्जाम में नहीं लिखना है, ठीक है? खाली आपको समझने के लिए. Negative sign indicates that restoring torque and deflecting torque are opposite, and deflecting torque are opposite. ये negative sign क्या बताता है? Deflecting torque और restoring torque ये दोनों क्या है? एक दूसरे के opposite है.
यहाँ से अगर हम लोग डी स्क्वायर थीटा डिवाइडेड बाई डी टी स्क्वायर निकालेंगे फ्रॉम दिस इफ यू फाइंड आउट डी स्क्वायर थीटा डिवाइडेड बाई डी टी स्क्वायर देन इट विल बी इक्वल टू डी स्क्वायर थीटा बाई डी टी स्क्वायर विल बी इक्वल टू माइनस एम बी डिवाइडेड बाई आई साइन थीटा. नाउ फॉर स्मॉल वैल्यूज ऑफ थीटा, फॉर स्मॉल वैल्यूज ऑफ थीटा, जब थीटा बहुत छोटा होता है then for small values of theta then नीचे sin theta is approximately equal to theta. small values of theta के लिए sin theta जो है theta होता है, tan theta जो है theta होता है, cos theta जो है theta होता है. so therefore you can write d square theta divided by d t square will be equal to minus mb divided by i theta. दिख रहा है d square theta divided by dt square will be equal to minus mb divided by i into theta. ठीक है, तो आप इसको पोज मारिए, जल्दी इसको लिख लीजिए. हो गया. So, ये जो एक्सप्रेशन आया तो इसको मैं फिर से यहां पे लिख दे रहा हूं. देयरफॉर डी स्क्वायर थीटा डिवाइडेड बाय डी टी स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस एम बी डिवाइडेड बाय आई इनटू थीटा. तो ये जो एक्सप्रेशन आया, दिस इज द एक्सप्रेशन ऑफ व्हाट, दिस इज द इक्वेशन ऑफ सिंपल हार्मोनिक मोशन, इक्वेशन ऑफ सिंपल हार्मोनिक मोशन, दिस इज द इक्वेशन ऑफ सिंपल हार्मोनिक मोशन. याद कीजिए क्लास 11 विथ ओमेगा स्क्वायर इज इक्वल टू व्हाट, एम बी डिवाइडेड बाय आई. तो आप लोगों ने क्लास 11 में पढ़ा था स्क्वायर थीटा डिवाइडेड बाय डी टी स्क्वायर इज इक्वल टू ओमेगा स्क्वायर थीटा. तो वैसे ही है, तो इसका मतलब ओमेगा स्क्वायर यहाँ पे क्या बता रहा है, दिस ओमेगा स्क्वायर इज रिप्रेजेंटिंग mb डिवाइडेड बाय i, सो इट इज माइनस ओमेगा स्क्वायर थीटा. तो इसका मतलब ओमेगा स्क्वायर क्या बता रहा है, दिस ओमेगा स्क्वायर इज रिप्रेजेंटिंग mb स्क्वायर डिवाइडेड बाय i. नाउ व्हाट इज ओमेगा, ओमेगा वी नो दैट ओमेगा इज रिलेट, ओमेगा का मतलब क्या बोलते हैं, ओमेगा इज कॉल्ड एंगुलर फ्रीक्वेंसी, एंगुलर फ्रीक्वेंसी. सो एंगुलर फ्रीक्वेंसी के साथ हम लोग क्या लिख सकते हैं, ओमेगा इज इक्वल टू 2 pi न्यू भी लिख सकते हैं. व्हाट इज दिस न्यू, न्यू इज कॉल्ड फ्रीक्वेंसी, और इसको हम लिख सकते हैं 2 pi फ्रीक्वेंसी, न्यू इज द रेसिप्रोकल ऑफ टाइम, दैट इज 1 by t. तो इसको हम 2 pi by t भी लिख सकते हैं. ये t क्या होता है, t होता है टाइम पीरियड. जस्ट आपको रिमाइंड कर रहा हूं, आप लोगों ने क्लास 11 में पढ़ा. ओमेगा का हम लोग बोलते हैं एंगुलर फ्रीक्वेंसी, ओमेगा कैन बी रिप्रेजेंटेड इन टर्म्स ऑफ फ्रीक्वेंसी एज 2 pi न्यू, सो इट इज फ्रीक्वेंसी which is equal to 2 pi nu is 1 by t. So what is this capital T? This capital T represents time period. Therefore, omega ke jagah pe hum likh sakte hain 2 pi divided by t omega square is equal to what? It is mb divided by i. So from this we can calculate the period of oscillation. So how can we find out the period of oscillation? So it will be 4 pi square divided by t square will be equal to mb divided by i. So yahan se agar hum t square nikalenge, what will be t square? T square will be equal to 4 pi square i divided by mb. T square idhar gaya, 4 pi square i divided by mb. So this is the square of time period. तो हमारा जो निडल है वो ऑसिलेट करेगा, इसके मतलब उसके ऑसिलेशन का टाइम पीरियड भी होगा. सो व्हाट विल बी द टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन ऑफ दिस, ऑसिलेशन ऑफ टाइम पीरियड, सॉरी
The time period of oscillation of this magnetic needle can be calculated from this. So calculate the time period, तो इसके ऊपर भी numerical आ सकता है. The time period can be given as, it will be under root. So it will be under root 4 pi square I divided by mb. So what will be the time period? Time period will be equal to 2 pi. 4 pi square, so it will become 2 pi I divided by mb. तो ये तो आपका under root में रहेगा. So the time period of oscillation of this magnetic needle is given as 2 pi under root I divided by mb. So this is the expression for time period. This is the expression for time period. This is the expression for time period. हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्नेटिक फील्ड. तो यहां से निकालिए मैग्नेटिक फील्ड बी, देयरफॉर मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इज बी. व्हाट विल बी बी? बी विल बी इक्वल टू 4 पाई स्क्वायर आई डिवाइडेड बाय एम टी स्क्वायर. सो इट विल बी 4 पाई स्क्वायर आई डिवाइडेड बाय एम. So this is the expression for magnetic field. और ये आपका numerical calculation में use होता है. ये दोनों भी expression जो है numericals के लिए use होता है. और ये जो derivation है ये भी very very important है, आपके exam में आ सकता है. ठीक है, तो आप लोग इसको पहले copy कर लीजिए. इसके बाद हम लोग दो numerical करेंगे, that is example 5.1 and 5.2. आप इसको पोज मारिए और कॉपी कर लीजिए. अभी हम लोग एग्जांपल 5.1 करेंगे. द क्वेश्चन इज अ मैग्नेटिक कंपास नीडल. सो देयर इज अ मैग्नेटिक कंपास नीडल. अभी जो हम लोग ने डिराइव किया उसी के ऊपर है. सो देयर इज अ मैग्नेटिक कंपास नीडल has magnetic moment. तो उस magnetic compass needle का जो magnetic moment है वो है 6.7 into 10 power minus 2 ampere meter square and moment of inertia I. तो ये NCERT के symbol है I, तो हम लोग उसका capital I भी ले सकते हैं, जो आपका मर्जी है ले सकते हैं. So moment of inertia is 7.5 into 10 power minus 6 kg meter square. It performs 10 complete oscillation. It performs 10 complete oscillation. 10 complete oscillation का मतलब क्या है? 1 oscillation, 2 oscillation, 3 oscillation ऐसा करके 10 complete oscillations के लिए उसको समय कितना लगता है? 6.7 second. What is the magnitude of magnetic field? हमें क्या करना है? Magnitude of magnetic field निकालना है. So सबसे पहला चीज होता है, हमें कौन सा चीज दिया हुआ है उसे लिखना है. A magnetic compass needle has magnetic moment. So what is the magnetic moment? Magnetic moment of needle is, magnetic moment क्या होता है? Magnetic moment will denote it as capital M. Magnetic moment is given as 6.7 into 10 power minus 2 ampere meter square and moment of inertia. So next we are having moment of inertia. Moment of inertia is I and it is given as 7.5 into 10 power minus 6 kg मीटर स्क्वायर. इट परफॉर्म्स 10 कंपेयर ऑसिलेशन. हमारा जो टाइम पीरियड आता है कैपिटल टी, व्हाट इज दिस टाइम पीरियड? दिस टाइम पीरियड इज टाइम फॉर 1 कंप्लीट ऑसिलेशन. तो हमारे पास क्या दिया हुआ है? 1 कंप्लीट ऑसिलेशन. हमारे पास दिया हुआ है टाइम फॉर 10 कंप्लीट ऑसिलेशन. तो हमें क्या करना है? टाइम फॉर 1 कंप्लीट ऑसिलेशन निकालना है. सो वी आर गिवन द टाइम फॉर 10 complete oscillations. Time for 10 complete oscillations. If you denote it as T, it is given as 6.7 seconds. So what will be time for one oscillation? Time for one oscillation, we call it as what? We call it as time period.
time for one oscillation, we call it as time period, and if we denote it as capital T, then it will be equal to time for 10 oscillation divided by number of oscillations, say n. So the time for 10 oscillation is 6.7 seconds, number of oscillation is how much? 10, so it will be 0.67 seconds, that is the time period of oscillation is 0.67 seconds. So we have time period, we have moment of inertia, we have magnetic moment, so you can easily calculate magnetic field. So what is the magnitude of magnetic field? The magnitude of magnetic field is, the magnitude of magnetic field, that is B, is equal to what? It is 4 pi square I divided by mt square, 4 pi square I divided by mt square. So the magnitude of magnetic field B will be equal to 4, what is pi? Pi is 3.14 whole square, 4 pi square I, moment of inertia. It is 7.5 into 10 power minus 6, 4 pi square I divided by m, magnetic moment. It is 6.7 into 10 power minus 2 m t square. What is time period? It is 0.67 whole square. So it will be equal to how much? It is 4, 3.14 into 3.14, kitna aata hai? 9.859, so you can consider it as 9.86 multiplied by 7.5 into 10 power minus 6 divided by, कैलकुलेशन में टाइम पास नहीं करेंगे, सिक्स पॉइंट सेवन इंटू 10 पावर माइनस 2 मल्टीप्लाइड बाई 0.67 It is 0.4489. Okay? We are finding out magnetic field, so it will be Tesla. Now the magnitude of magnetic field B will be equal to 4 into 9.86 multiplied by 7.5 is 295.8. आप लोग अच्छी तरीके से कैलकुलेशन करना, क्योंकि कैलकुलेशन के लिए ही आपको मार्क दिया जाता है। कैलकुलेशन अगर खराब हो जाएगा तो आपको 1.5 ही मिलेगा। डिवाइडेड बाय 6.7 सो यू कैन डिवाइडेड बाय 3.00 समथिंग आ रहा है, तो नहीं चाहिए 3 multiplied by 10 power minus 6 plus 2, so it will be 10 power minus 4 tesla. So this will be equal to 98.6 into 10 power minus 4 tesla. So this will be equal to 10 power minus 4, 0.00004. मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इज 0.01 टेस्ला, दिख रहा है? यस।
लोग पोज करिए और लिख लीजिए जल्दी, हम इसके बाद वाला करने वाले हैं। पोज एंड राइट। तो अभी हम लोग करेंगे एग्जाम्पल 5.2। A short bar magnet is placed with its axis, is नहीं लिखा है तो भी चलेगा, बुक में शायद नहीं है, is placed with its axis at 30 degree with an external field। तो इसका मतलब it depends, ये कौन सा वाला है जो हम लोगों ने टॉर्क पोटेंशियल एनर्जी डेरिवेट किया वैसा है। सो इफ यू कंसीडर दैट वी हैव अ बार मैग्नेट, मान लीजिए एक छोटा सा बार मैग्नेट है, दिस इज अ शॉर्ट बार मैग्नेट। तो बेसिकली हमारा सारा जो डेरिवेशन है वो पॉइंट डायपोल के लिए वैलिड है, दैट इज शॉर्ट मैग्नेटिक डायपोल के लिए। तो मैग्नेटिक मोमेंट कैसा होगा, दिस विल बी मैग्नेटिक मोमेंट, ये हो गया आपका मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर, इनके बीच में एंगल कितना है थीटा, इज इट। सो अ शॉर्ट बार मैग्नेट इज प्लेस्ड विद इट्स एक्सिस एट 30 डिग्री विद एन एक्सटर्नल फील्ड ऑफ 800 गॉस। तो यहां पे जो एक्सटर्नल फील्ड है उस एक्सटर्नल फील्ड का मैग्नीट्यूड कितना है 800 गॉस है, और इसको अलाइन किया गया थीटा कितना है 30 डिग्री है, एक्सपीरियंसेस अ टॉर्क ऑफ 0.016 न्यूटन मीटर। तो इसके ऊपर जो टॉर्क लगता है वो कितना है 0.016 न्यूटन मीटर। और इसके बाद आपका तीन बिट्स है, पहला बिट जो है इट इज व्हाट इज द मैग्नेटिक मोमेंट ऑफ द मैग्नेट, तो उस मैग्नेट का मैग्नेटिक मोमेंट कितना होगा वो हमें कैलकुलेट करना है। व्हाट इज द वर्क डन इन मूविंग इट फ्रॉम इट्स मोस्ट स्टेबल टू मोस्ट अनस्टेबल पोजीशन। तो एक एक करके हम लोग करते रहेंगे, ठीक है। तो हमारे पास क्या दिया हुआ है, वी आर गिवन ए शॉर्ट बार मैग्नेट, सो एंगल दिया हुआ है, व्हाट इज द एंगल, एंगल बिटवीन एम वेक्टर मैग्नेटिक मोमेंट वेक्टर एंड बी वेक्टर दैट इज मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर दिया हुआ है, दैट इज थीटा इज गिवन एज 30 डिग्री इज प्लेस्ड विद एन एक्सटर्नल फील्ड ऑफ 800 गॉस। तो हमारा जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, सो व्हाट इज द मैग्नेटिक फील्ड, दैट मैग्नेटिक फील्ड वी डिनोट इट एज कैपिटल बी, इट इज गिवन एज 800 गॉस। 800 गॉस इज 10 पावर माइनस 4, 1 गॉस इज इक्वल टू हाउ मच 10 पावर माइनस 4 टेस्ला, 1 गॉस इज इक्वल टू हाउ मच 10 पावर माइनस 4 टेस्ला। तो गॉस इज नॉट एन ऐसा यूनिट में लेके जाना है, सो इट विल बी टेस्ला, सो यू कैन से इट इज 8 × 10⁻², 8 × 10⁻², टेस्ला। सो दिस इज द मैग्नेटिक फील्ड दैट इज गिवन, वी आर ऑल्सो गिवन द टॉर्क एक्सपीरियंस बाय द शॉर्ट मैग्नेट, दैट इज वी आर गिवन द मैग्नीट्यूड ऑफ टॉर्क। सो टॉर्क इज टाउ, इट इज गिवन एज 0.016 न्यूटन मीटर। सो दिस इज द टॉर्क एक्सपीरियंस बाय दिस बार मैग्नेट। व्हाट इज द मैग्नेटिक मोमेंट ऑफ द मैग्नेट, हमें पहले क्या करना है, मैग्नेटिक मोमेंट ऑफ मैग्नेट निकालना है, मैग्नेटिक मोमेंट ऑफ मैग्नेट निकालना है। मैग्नेटिक मोमेंट ऑफ मैग्नेट कैसे निकालेंगे, वी नो दैट टाउ इज इक्वल टू व्हाट, Mb sin थीटा। सो व्हाट विल बी मैग्नेटिक मोमेंट, कैपिटल M, इट विल बी टाउ डिवाइडेड बाय B sin थीटा। सो द मैग्नीट्यूड मैग्नेटिक मोमेंट ऑफ द मैग्नेट दैट इज कैपिटल M विल बी इक्वल टू टाउ डिवाइडेड बाय B sin थीटा। So magnetic moment capital M will be equal to tau. What is tau? It is 0.016. It is the magnitude of torque divided by B. B is 8 × 10⁻². B sine theta. What is sine theta? It is sine 30 degree. Sine 30 degree is how much? 1/2 सबको पता है. तो इसका मतलब ये 0.016 divided by 8. इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं 10² डिवाइडेड बाय 8 इनटू ये कितना है हाफ है, तो इसका मतलब ये कितना हो जाएगा 2, सो इट विल बिकम 0.032 डिवाइडेड बाय 8 मल्टीप्लाइड बाय 10² मैग्नेटिक मोमेंट निकाल दे, ऐसा यूनिट क्या होगा एम्पियर मीटर स्क्वायर। सो इट विल बी 0.004 × 10² एम्पियर मीटर स्क्वायर। इसका मतलब व्हाट विल बी द मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्नेटिक मोमेंट, मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्नेटिक मोमेंट विल बी
0.4 एम्पियर मीटर स्क्वायर। सो दिस इज द मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्नेटिक मोमेंट, और ये आपका पहला बिट का आंसर है। ठीक है, तो पहले इसको लिख लीजिए एक एक बिट करके करते हैं। हो गया, सो नेक्स्ट इज व्हाट इज द वर्क डन इन मूविंग इट फ्रॉम मोस्ट स्टेबल टू मोस्ट अनस्टेबल पोजिशन। सो व्हाट इज द मोस्ट स्टेबल पोजिशन and most unstable position of this dipole, the most stable position is when theta equal to 0 degree and most unstable position is when it is at 180 degree. तो हम लोगों ने ये कहाँ पे पढ़ा है, potential energy of magnetic dipole में पढ़ा है। पढ़ने के बाद हम लोगों ने दो condition लिखा है, most stable stable equilibrium position, unstable equilibrium position. Most stable कब होता है, जब theta equal to 0 होता है। क्यों होता है, क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होता है। मोस्ट अनस्टेबल का मतलब क्या है, थीटा इक्वल टू 180 डिग्री पे पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होता है, दैट बिकम्स द मोस्ट अनस्टेबल पोजीशन। सो व्हाट इज द वर्क डन, व्हाट इज द वर्क डन इन मूविंग इट फ्रॉम, वर्क डन इन मूविंग फ्रॉम मोस्ट स्टेबल टू मोस्ट अनस्टेबल, मोस्ट stable to most unstable position is the work done, it will be equal to potential energy, that is the final care most unstable is now the potential energy when theta equal to 180 degree minus initial। इसका मतलब मोस्ट स्टेबल से मोस्ट अनस्टेबल, मोस्ट स्टेबल कब होता है, व्हेन थीटा इज इक्वल टू 0 डिग्री। सो वी हैव टू फाइंड आउट द पोटेंशियल एनर्जी, व्हाट इज पोटेंशियल एनर्जी, इट इज माइनस एमबी cos थीटा। सो माइनस एमबी cos थीटा इज cos 180 डिग्री, माइनस पोटेंशियल एनर्जी इज माइनस एमबी, ये माइनस है और पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या है, माइनस एमबी cos थीटा, सो इसको cos 0 डिग्री है। तो इसका मतलब ये हो जाएगा माइनस एम बी cos 180, cos 180 इज हाउ मच, माइनस 1, एंड दिस माइनस विल बिकम प्लस 1, एम बी cos, सो इट विल बिकम एम बी cos 0 इज हाउ मच, cos 0 इज 1, सबको पता है। सो इट विल बी माइनस माइनस विल बिकम प्लस, सो एम बी प्लस एम बी, सो इट विल बिकम 2mb, दैट इज द वर्क डन इज 2mb। So it will be 2, what is magnetic moment, abhi hum logon ne nikala 0.4 b, b is 8 into 10 power minus 2, work done nikalenge, so it will be joule. So the work done w will be equal to it will be 0.064 joule. So this is the work done in moving this dipole from most stable to most unstable position. Clear? So what is the third bit? The third bit here, that is the third bit. The bar magnet is replaced by a solenoid. Means this bar magnet को अभी हम लोग क्या करेंगे? We'll replace this bar magnet with a solenoid. Means हम एक solenoid को consider करेंगे. So say this is a solenoid. This bar magnet is replaced with a solenoid of cross-sectional area. So what is the
area of cross section of celluloid, area of cross section, that is capital A. Area of cross section is how much? 2 × 10⁻⁴ meter square. So this is the area of cross section of celluloid and 1000 turns. So number of turns in solenoid is capital N, it is given as 1000. Number of turns is 1000, but of the same magnetic moment. So magnetic moment is how much? The same magnetic moment of bar magnet. Magnetic moment here is capital M, or the bar magnet ka magnetic moment is wahi hai, that is 0.4 ampere meter square. Determine the current flowing through the solenoid. So what will be the current? हम लोग जानते हैं मैग्नेटिक मोमेंट एम इज इक्वल क्या होता है, एन आई ए होता है. सो व्हाट विल बी आई? आई विल बी इक्वल टू एम डिवाइडेड बाय एन ए. सो दिस विल बी द करंट. सो द करंट थ्रू सोलेनोइड इज करंट थ्रू सोलेनोइड दैट इज आई विल बी इक्वल टू एम डिवाइडेड बाय एन ए. सो दिस इज द फॉर्मूला वी आर यूजिंग. So current I will be equal to M, magnetic moment. What is magnetic moment? It is 0.4 divided by N, 1000. A, area. Area is how much? 2 × 10⁻⁴. 2 × 10⁻⁴, I am putting it here. So 10⁴, so it will be, हम क्या निकाल रहे? Current. So unit डालना जरूरी है. Current will be ampere. So it will be 0.4 by 2, it is 0.2. 10⁻³, so it will become −3, so it is 10⁻¹ only. So we can simply say that the current is 2 ampere. Therefore the current is 2 ampere. So this is all about today's class. इस क्लास में हम लोगों ने क्या पढ़ा है? हम लोगों ने पढ़ा है डिटरमिनेशन ऑफ मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्नेटिक फील्ड यूजिंग अ कंपास नीडल. कोई अगर एक कंपास नीडल को मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखेंगे तो उससे हम लोग उस मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड को कैलकुलेट कर सकते हैं. फिर हम लोगों ने उसके अंदर डेराइव किया एक्सप्रेशन फॉर टाइम पीरियड, एक्सप्रेशन फॉर मैग्नेटिक फील्ड. ये दोनों डेराइवेशन का जो एंड पॉइंट्स है, दैट इज टाइम पीरियड और मैग्नेटिक फील्ड, इनके ऊपर न्यूमेरिकल्स आता है. तो एक एप्लीकेशन हम लोगों ने देखा है, दैट इज एग्जांपल 5.1. सो दिस इज बेसिकली बेस्ड ऑन मैग्नेटिक फील्ड. तो टाइम पीरियड का भी आगे हम लोग करेंगे. और ये है एग्जांपल 5.2. तो इसके अंदर बेसिकली आपका टॉर्क और मैग्नेटिक डायपोल, मैग्नेटिक मोमेंट, फिर पोटेंशियल एनर्जी, तो ये सारे का कॉन्सेप्ट इस एक ही न्यूमेरिकल के अंदर आ गया. ठीक है, सो आप लोग इस वीडियो को अच्छी तरीके से देखिए. कोई भी चीज आप लोग कोशिश करना कि स्किप ना मारे. जैसे मान लीजिए मैं पोज मार के क्वेश्चन लिखता हूँ ताकि टाइम आपका बच जाए. तो इसका मतलब सारा चीज कंप्रेस्ड है, ज्यादा आपको स्किप वगैरह नहीं मारना. बेसिकली मैं बीच में तो बात वगैरह नहीं करता हूँ कि आपको वहाँ पे स्किप मारो. तो स्किप नहीं मारना, फिजिक्स है, प्योर फिजिक्स है. अच्छी तरीके से देखना, दिल लगा के देखना, दिल लगा के पढ़ना. ठीक है, सो आप इस वीडियो को अच्छी तरीके से देखते रहिए. आगे हम लोग और मिलेंगे. थैंक यू, बाय बाय. पोज मारिए, लिख लीजिए.